ठीक है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عزیزان من آج اکتوبر 1977 کی 14 تاریخ ہے اور درس قرآن کریم کا آغاز سورہ النور کی ابتدائی سے ہو رہا ہے پہلی دو آیتیں ہمارے زیر نظر ہیں شاید بعض احباب کے دل میں یہ خیال گزرتا ہو کہ ان آیتوں میں بات تو اتنی سی تھی کہ زانی مرد اور زانی عورت کو 100-100 کوڑوں کی سزا دی جائے اور میں نے گزشتہ 2 درس اس پہ طرف کر دیے اور آج کا 3rd درس بھی اسی کی نظر ہو جائے گا تو یہ اتنی سی بات تھی جسے آپ سانا کر دیا اتنی اس قوالت کی ضرورت کیا ہے لیکن آپ نے گزشتہ 2 درسوں میں دیکھ لیا ہوگا کہ اس کی ضرورت تھی اور اب پھر میں دہرا دوں اسے کہ سزا کے متعلق بھی ضرورت اس لیے ہے کہ آج کل ہمارے ہاں جو عام طور پہ یہ ہے کہ پاکستان میں اسلامی نظام یا نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم قائم کیا جائے گا تو اس میں صرف یہ بتایا جاتا ہے کہ صاحب اس میں چور کے ہاتھ کاٹے جائیں گے زانی کو کوڑے لگائے جائیں گے یا ان کو سنسار رجم کیا جائے گا اور بس یہ کیا کہا اور سمجھ لیا نظام مصطفیٰ قائم ہو گیا اس سے تو ادھر اس کی اہمیت اتنی قرار دی جا رہی ہے کہ گویا اگر یہ سزائیں مل گئیں تو نظام مصطفیٰ کا قیام اس کے معنی یعنی وہ تفصیل ہی اتنی بتاتے ہیں جہاں پوچھو جب بھی یہ کہتے ہیں کہ صاحب آپ شرعی نظام نافذ کیجئے تو اس کے معنی یہ ہوتے ہیں کہ یہ سزائیں دینی شروع کر دیجیے بس یہ سزائیں دیں اور انہوں نے سمجھا کہ نظام نافذ ہو گیا دوسری طرف غیر مسلم ہیں ان کے آئے دن اعتراضات ہوتے رہتے ہیں کہ آپ کے ہاں تو کس قدر وحشت ناک سزائیں تجویز کی گئی ہیں جو بقول ان کے کسی اہل جاہلیت یا اہل بربریت کی یادگار ہیں ذرا نیچے بات مونج رہی ہے اچھا یہ تھی وہ اہمیت اس موضوع کی جس کے لیے مجھے پہلے 2 درس بھی اس کے لیے ترک کرنے پڑے اور آج بھی میں اسی کے متعلق کچھ وضاحت کروں گا اصل میں تو سوال یہ آ گیا تھا اصولی یہ جرم اور سزا جو ہے اس کا باہمی تعلق کیا ہے قرآن اس سے مقاصد کیا حاصل کرنا چاہتا ہے اور اس میں ضمن یہ جنسی تعلقات کے متعلق بات چھڑ گئی تھی کہ یہ صرف 2 افراد کے درمیان ایک حادثہ یا واقعہ کا ذکر نہیں آپ نے صاحب کا درس میں دیکھ لیا ہوگا کہ اس کا اثر قوموں کے مستقبل کے اوپر پڑتا ہے قوموں کے فنا و بقا کا ایک سبب وہ احتیاط یا بے احتیاطی ہے جو جنسی تعلقات کے بارے میں قوم برت رہی ہے اب آج کے درس میں بات پہلے سزا سے ہی شروع کرتا ہوں پھر اس کی ذرا تفصیل آگے چل کے بیان کرتا ہوں سزا کے طور پہ کہا گیا ہے کہ الزانیۃ والزانی شیخ صاحب نے اپنی بھی فکر دیا انتظام کر رکھا ہے ساڈا آلہ آپ ہفتے سیٹ بیٹری سے چلا لینے لفظ ہے یہاں کے 100 جلدا سے زانی مرد اور زانی عورت دونوں کو یکساں سزا اور پہلی چیز تو اس میں یہی ذہن میں رکھیے کہ یہ وہ جو جسے ہم جنا بل جبر کہتے ہیں اسے کم کر دیجیے گی یہ زیادہ اونچا ہو رہا ہے وہ تو اس میں شامل ہی نہیں ہوگی
कोई फिर जो किसी से जो जवन मुंतकिल कर रहे हैं उसका इंतकाम कराया जाए तो वो तो जुर्म ही नहीं होता। तो ये रजामंदी से जो ये अमल फर्जत होगा ये उसके मुतालिक है। जल्दतन ये जिंद जिंद मुझे कहने हैं ना, ये स्किन जिसे कहते हैं, हाल जिसे कहा जाता है, वहां से है ना ये लफ्ज। हर जानवर की खाल को ये कहते हैं जिंद, ये हमारे यहां भी ये लफ्ज मुस्तमल है। तो पहली चीज तो ये है कि ये चमड़े का बना हुआ एक तमांचा का होता था, और दूसरी चीज इसके अंदर जिंदतन के है कि वो कि जिसका असर मारने का सिर्फ चिन्ह तक रहे, आगे न जाए। दोनों चीजें इसके अंदर आ जाती है। हत्ता कि उनके यहां वो अरब जाहिलिया के अंदर वो लोहा करने वाली औरतें होती थी, यहाँ तो अब मालूम नहीं अंदरूनी शहर अभी तक ये रस्म है या नहीं। हमारे यहाँ तो पुरानी गांव के जमाने में या शहरों में भी असल में ये हमने तो बहुत सी चीजें हिंदुओं से ली थी ना, तो उनके यहाँ मैयत से नौहा करने वाली आती थी, और हमारे यहाँ थे मुसलमानों में भी ये नौहे होते थे। और मैं इसलिए खास तौर पर कहता हूँ कि हम तो नौ मुस्लिम थे, ये राजूप बिल्कुल हमारे यहाँ थे, राम जाऊंगा ही जाएगा, रहीम आऊंगा ही आऊंगा रहेगा। जी हाँ, घरों के अंदर हमारे यहाँ से नजर थी, सब रसूमात सारी हिंदुआना चली आती थी। तो वो नियत पे वो जो नाहा करती थी उड़ान में कहने सामने, तो वो गालों को पीटती थी। हाँ जेरा कोई नहीं जेरा है नहीं गिरो पहले हल्ले मौता माता तो ये हाथों से समाजे मारती थी। तो उन्होंने अपने यहाँ कुछ चमड़े का बना रखा था, तो वो चमड़े से यूं मारा करती थी, उसको भी अलमिजलक कहा करते थे। वो चमड़े की कोई चीज जिससे कुछ ऐसे मारा जाए, तो ये जो जल्दतन की सजा, अब इसका मैं तर्जमा तो करूंगा नहीं, कोड़े तर्जमा किया जाए तो फिर भी वो जहन के अंदर, अब हमारे यहाँ यहाँ ये जो भेद है जेलखाने में जो लगते हैं वो इसका वो कुछ तर्जमा कर लिया जाता है। तो पहली चीज तो ये देखिए कि ये भेद जो यहाँ लगते हैं वो अगले दिनों ही बना करे मेरे जैसा आदमी जो देख ही ना सके, बहुत रिकीकुल जलम हूँ। वो डॉक्टर साहब भी ये कह रहा था कि नहीं, वो जो कहा गया है उस मुजरम के मुतल्लिक के वो पांच तोड़ों के बाद बेहोश हो गया था, वो कहता था डॉक्टर ने कहा था कि नहीं वो बड़ा सख्त जान था, तंदुरुस्ती उसकी बड़ी थी, वो तो दस तक भी इस तरह खा सकता था। तो बोला वो ऐसे तोड़े हैं कि वो ज्यादा से ज्यादा इतने तक ही खा सकता है, यहाँ सौ है वो ये जनता तन। तो अगर ये सौ हो तो आप अंदाजा लगा लीजिए उसका, फिर तो वो सौ पूरा करने के लिए तो जो कहा है कसे ना मान के दीगर बना दे बता के नाज खुशी, मगर के जिंदा तू नहीं खल करा हो बाज खुशी। ऐसा ही होगा कि अब तुम एक दफा मार दिया कोई नहीं रहा, फिर जिंदा करो फिर मारो। तो सौ जल्दतन की ये सजा है। तो ये कोड़े ये बैद जिसे आप कहते हैं बहरहाल ये तो वो नहीं है, कोई ऐसी ही चीज ये मार है ना कि जो सौ खा सकता है। फिर दूसरी चीज ये है कि कुरान करीम में सिर्फ दो जुर्म है जिनके लिए ये जल्दतन की सजा है। एक तो ये जना के जुर्म की,
और दूसरा शरीफ दादियों पर बेजात तोहमत लगाने की। लड़ा में 100 है और उसमें 80 है। कुरान करीम में किसी और सजा के लिए ये जल्दतन भी नहीं, ये सिर्फ 2 जुर्म है। ये दूसरा का जिक्र भी अभी आगे आता है, तीसरी ये चौथी आयत में ही इसी सूरत में। तो ये है वो जल्दतन जो सजा के लिए है, लेकिन हमारे यहाँ ये तो कुरान की बात है, गुनाह की यही सजा कुरान ने तजवीज की है, लेकिन हमारे यहाँ जो अकाम शरीयत हैं उनमें ये कहा जाता है कि ये सजा जो है ये गैर शादी शुदा जो है रानी रानियाँ उनकी सजा है, शादी शुदा की सजा रजम या संसार करना। कुरान करीम में कहीं जिक्र नहीं रजम या संसार करने का। यहूदियों के यहाँ ये सजा पहले होती थी संसार करने की, बाद में उन्होंने भी इसे अपने यहाँ मनसूख कर दिया था और इसकी जगह यही जल्दतन जो था, अब मैं कोड़े कह दूं तो आप जहन में ये जल्दतन ही रखिए कि ये सजा उन्होंने अपने यहाँ तजवीज कर दी थी। वो कोड़े लगाते थे और मुजरिम का मुंह काला कर देते थे। ये मुंह काला कर देना जो है ये वजह तजलील इंसानियत है। कुरान ने मुंह काला करने वाली बात जो थी उसको तो हलफ कर दिया और सिर्फ कोरे जो थी या जल्दतन जो थी वो सजा रखी, रजम कोई सजा नहीं है। ये बात याद आ गई बाद में से कि ये तजलील इंसानियत, यानी कुरान करीम मैंने कहा है बुनियाद इसकी ये है कि ये इंसानियत की तकरीम को बरकरार रखता है। ये जुर्म और मुजरिम में फर्क करता है। जुर्म एक लग्जिश होती है जिस लग्जिश की सजा मिलनी चाहिए, लेकिन जिससे ये जुर्म सरजद होता है वो इंसान बाहर हाल रहता है, उसकी इंसानियत उससे नहीं छिन जाती। कितनी दूर तक ये बात जाती है कि तकरीर में इंसानियत पे हर्ष न आने पाए, यहीं से एक जिमनन बात सामने आ गई। हमारे यहाँ और मैं समझता हूँ क्या सारी दुनिया में, मैं अपनी बेटियों और बहनों से आज खास तौर पे माजरत रखता हूँ कि मसला ऐसा आ गया है सामने, मौजू ऐसा आ गया है कि इसमें बार बार इस चीज का जिक्र आएगा, तो नागुजीर है लेकिन माजरत जरूरी है। मैं बेटियों बहनों के सामने ये अल्फाज भी नहीं दोहराया करता। तो आम तौर पे जिसे हरामी बच्चा कहा जाता है, वल्दु जना भी उसे कहा जाता है, हरामी बच्चा सारी उम्र माशरे के अंदर जलील रहता है, ख्वार रहता है, निहायत काबिले नफरत, और इसके मुतल्लिक कभी किसी ने सोचने की जहमत भी दोबारा नहीं की कि इसको किस जुर्म की सजा मिल रही है जो सारी उम्र इस जन्नत की निगाह से देखा जाता है। बच्चे के तो अपने अख्तियार में नहीं होता कि वो मनकूहा मियां बीवी के इख्तलात की वजह से पैदा हो या इस किस्म की इख्तलात की बिना पे पैदा हो, उसका तो कोई इसमें इख्तियार ही नहीं होता। जुर्म तो उन्होंने किया था, इसने क्या जुर्म किया है? सारी उम्र वो कितना ही नेक शरीफ पासबाज जिंदगी बसर करे, लेकिन ये बात के साथ हरामी बच्चा है, वह इतनी सी चीज उसके डबो देने के लिए काफी है
एक वर्षा तमाशा भी ना करना गुनाहगार है। कभी सोचा है आपने कि उसने क्या गुनाह किया है, उसने क्या जुर्म किया है? और फिर हर जुर्म के बाद अगर कोई तौबा करता है, माफी मिलती है, तो जुर्म धुल जाता है। इस ना करता गुनाहगार का जुर्म वो है जो धुल ही नहीं सकता, यानी वो क्या तौबा करेगा? वो तसव्वुरी साहियत का जो था कि हर पैदा होने वाला बच्चा अपने अपनी माँ बाप के गुनाह का बोझ अपने पुश्त पे लेके पैदा होता है और वो सारी उम्र वो दाग धुल नहीं सकता, उन्होंने इसमें से फिर भी एक शक्ल निकाल ली कि हजरत मसीह अलैहिस्सलाम के कफारे पे ईमान ले आए तो धुल सकता है, वरना नहीं धुलता। यानी वो जो गुनाहों का बोझ लेके आया है वो उसका अपना जुर्म और कसूर नहीं है। अपने माँ बाप ने कोई गुनाह किया उसका धब्बा वो लेके आ रहा है और मिट नहीं सकता। बयान ही ये तसव्वुर है जो आप इस किस्म के बच्चे के मुतल्लिक ज़हन में रखते हैं कि उसके माँ बाप ने एक गुनाह किया, जुर्म किया, उस जुर्म का दाग लेके बतौर हमारे ये पैदा हुआ और ये ईसाइयत के उस तसव्वुर की तरह सारी उम्र मिट ही नहीं सकता इस बेचारे से। कितनी क़यामत है अज़ीज़ाने मन, एक इंसान के बच्चे को जिसने खुद कोई गलती और जुर्म कसूर नहीं किया उसको माशरे में इस कदर काबिल नफरत और काबिल जिल्लत तसव्वुर किया जाए और इसका की कोई गुंजाइश उसके लिए नहीं हो कि वो अपने इस दाग को धो सके। और यहां से बात याद आ गई और नजर आ गया कि जिसे हम हजूर रहमतुल्लिल आलमीन कहते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी निगाह रहमत और करम कहां तक जाती है। एक हदीस है जो आमतौर पर मशहूर नहीं है, लेकिन मैंने जब इसमें निगाह डाली तो उसके अंदर तो मुझे वो चमकता हुआ हीरा नजर आया था। वो हदीस ये है कि हजूर ने फरमाया कि कयामत में लोग अपनी माओ के नाम से पुकारे जाएंगे। आहा, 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 क्या बात है। रहमतुल्लिल आलमीन के कहां तक निगाह गई है, बाप के नाम से पुकारने में ये बात आ जाती थी ना दरमियान में। माँ के नाम के पुकारने से कोई ऐसी बात नहीं आती। कहां तक रियायत रखी गई है तकरीम इंसानियत की कि माशर के मैदान में भी कोई शख्स इस वजह से वहां बदनाम न हो कि वो बाप ऐसा था जिसकी ये औलाद है। माँ के मुताबिक तो सुबह नहीं, वो एक ही माँ होती है, उसकी माँ के नाम से ये पुकार लिए जाए। तो मैं कह ये रहा था कि यहूदियों ने अपने यहां इस जुर्म की सजा में कोड़े भी रखे थे और मुंह काला करते थे। कुरान ने मुंह काला करने वाली बात जो है वो तो सजा में से उड़ा दी कि ये वजह तजलील इंसानियत है। जुर्म की सजा जरूरी है तमद्दुनी जिंदगी में, सोसाइटी की जिंदगी के अंदर वो रखी और वो जैसा मैंने अभी कहा है 100 कोड़े थी। जलता तन चमड़े का एक भरा हुआ होता था, उसमें भी एक शर्त होती थी कि गिरा ना कहीं उसके अंदर हो, काट का होता है। और वो सोच लीजिए कि क्या होता होगा, तो 100 कोड़े खा के भी, वो 100 कोड़े खा के भी उसके बाद फिर जिंदा करते। कत्ल की सजा तो नहीं दी ना कुरान ने इसमें। तो मैंने अर्ज किया है कि हमारे यहाँ फिर ये है कि नहीं, शादीशुदा अगर ये हो तो ये रजम या संसार किया जा। कुरान करीम में संसार की सजा कहीं नहीं। अब मुझे माफ फरमाइएगा, जरा और मुझे जाना पड़ा कि ये सजाएं हमारे यहाँ कहाँ से आ रही हैं, कैसे ये चली जा रही हैं। कहा यह गया कि साहब इस्लाम दीन फितरत है। बहुत अच्छा, कोई नहीं बताता ये किस तरह दीन फितरत। अब उस दीन फितरत में बताया ये गया
बुखारी शरीफ तो आप जानते हैं ना, हमारी अहादीस की किताबों में असदुल बुखारी। पहले तो छह किताबें अलग कर ली गई हैं, सहाया सित्ता जिन्हें कहते हैं, छह सही तरीन किताबें अहादीस की, उनमें सबसे सरे फहरिस्त जो है वो सही बुखारी कहा जाता है। सही बुखारी में ये एक रवायत है, वो एक सहाबी है हजरत उमर बिन महमूद, वो कहते हैं कि मैंने जमाने जाहिलियत में कबल इस्लाम में, मेरी बेटी माँ से, कि मैंने जंगल में देखा कि एक जानी बंदर को संसार किया जा रहा था, चुनाचे मैंने भी कुछ लोग कहते हैं पत्थर मारे थे। तो ये बुरा फितरत के मुताबिक था, बंदर या हैवान जुर्मे जना का मुर्तकब, और उसकी सजा वो बंदर दे रहे थे उसे संसार कर। कितने ही तक मौजूद रहना चाहता हूँ बेटियों की वजह से, वरना एक तो ये किताबें हैं ना हमारे यहाँ हदीस की, और एक इन किताबों की तशरीह है, जैसे कुरान की तफसीर होती है इनकी तफसीर भी आ गई है। तो ये जो रवायत तो इतनी सी है, उस तफसीर में जो इसकी तफसीलात और बारीकियां दी हुई हैं उन्हें मैं इस मासल में बयान नहीं करता। वो इमाम इब्ने हजर अस्कलानी है, फतहुल बारी है उनकी किताब, जो शरह है सही बुखारी की, उसके अंदर बड़ी ही तूल तवील तरीक से बड़े लज्जत ले लेके इसकी तफसीलात बयान की हुई। अब ये सनद आपने देख लिया कहाँ से मिली, रजम की सजा देने की। अब आप यहाँ कहेंगे कि साहब ये तो बहरहाल एक वाकया उन्होंने बयान किया अहले जाहिलिया का, तो इसके लिए हमारे यहाँ सनद कैसे आ गए? सनद भी मौजूद है, इन रवायात की रूह से तो ये कुरान करीम की अहमियत को अजमत को कम करने के लिए, निगाहों से गिराने के लिए, तो आपको मालूम नहीं कितनी रवायात है। बुनियाद इससे है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस कुरान करीम को इस मुरत्तब मुदव्वल शक्ल में खुद किताब की शक्ल में जमा करके दे के ही नहीं गए। चलिए साहब, इस शक्ल में ये था, जिस किताब अजीम की हिफाजत की जिम्मेदारी खुद खुदा ने ले रखी है, रसूल सल्लम से ये हुक्म दिया गया था कि बल्लु माउंजिला इलैका, जो तुम्हें दिया जाता है पहुंचाओ इनको। कुरान करीम में ये बात है कि ये नहायत मुअज्जज कातिब हैं जो इसे लिखते हैं। खुद हमारे यहाँ की इन्हीं रवायात में है कि 26 कातिब थे, उनके तो नाम मौजूद है रवायात में, जो वही को लिखते थे। ये भी रवायत है कि वो मस्जिद नबवी में बहुत बड़ी तख्ती के ऊपर एक सुतून के करीब, ये रिश्त के ऊपर कुरान में है कि हिरन की खाल के ऊपर, या उस जमाने में यही कागज मजबूत करी होता था। अब भी हमारे यहाँ पुरानी दस्तावेजात जो लिखी जाती है वो एक किस्म का ग्लेज का कागज होता है खाल का, तो ये हिरन की खाल की छील जो थी
वो कागज बनाया करते थे जो मजबूत हो और नामालूद ना हो सके कभी। कुरान में ये है कि ये रिक के ऊपर लिखा हुआ सहीफा महफूज है, 26-26 कातिल इसके लिखने वाले, लेकिन कहते रहिए ये कुरान में है तो हुआ करे। वो कहते हैं कि नहीं, रसूलल्लाह तो इसको ऐसे छोड़ गए थे, किसी कातिल ने अपने यहाँ खजूर के पत्ते पे लिख लिया, किसी ने ऊंट के छाने की हड्डी पे लिख लिया, किसी ने एक पत्थर के टुकड़े पे लिख लिया, किसी ने तख्ती पे कोई हिस्सा लिख लिया। बिखरा हुआ चमन में हर तरफ बिखरी हुई है दास्तां मेरी, कहीं मुलवन शक्ल में नहीं था। तो हुजूर की वफात के बाद फिर ये ख्याल पैदा हुआ इन लोगों के दिलों में, सहाबा के दिलों में, अंदाजा लगाइए। ममलकत का आईन है, पूरी उम्मत का दस्तूर है, खुदा उसकी हिफाजत का जिम्मा ले रहा है, रसूलल्लाह मानूर हुआ इस किताब को देने के लिए, और वो चीज है कि जिसका अलहम्द के बाद जो कुरान शरीफ की पहली सूरत शुरू होती है, जालिकल किताब ला रैबा फी, उसमें यानी जिसमें शुरू में पहली सतर में लिखा हुआ है कि ये बुक वो है कि जिसकी ये खसूसियात हैं। पहली सतर में पहला लफ्ज ये लिखा हुआ है, कहते नहीं ये बुक की शरण में था ही नहीं। तो वो फिर ढूंढिया पड़ी, किसान इकट्ठा करो इसको, इधर से किसी को बुलाया, किसी के इधर से बुलाया, कोई अपनी हड्डी लेके आ गया, कोई अपना पत्थर लेके आ गया, और वो बैठे जोड़ रहे हैं और कुरान मुदवन हो रहा है। जब ये मुदवन हो गया तो उसमें उन्होंने ये कहा कि साहब दो आयतें थी, एक तो है रजात के दूध पीने के मुतल्लिक, बच्चे का माँ के साथ, वो इस वक्त मेरे नजर बात नहीं, दूसरा है ये रजम की सजा के मुतल्लिक। सुनिए रवायतें कैसे फिर बनती। उन्होंने कहा कि साहब ये दो आयतें थी कुरान शरीफ में, हम रसूलल्लाह के जमाने में ये पढ़ा करते थे, वो है नहीं इस कुरान में जो जमा किया इस कमेटी ने। उनसे पूछा गया, उन्होंने कहा साहब हमने तो बतेरी डंडियां पेटी थी, अब ये आई नहीं, दो आयतें कही थी तो हम क्या करें। ये जमा करने वाले भी सहाबी रसूलुल्लाह है, करीब करीब रसूलुल्लाह के जमाने में, वो कहते थे हम पढ़ा करते थे, ये कहते हैं कि हमें तो मालूम नहीं आई, हमें क्या पता है, इन्हें कुछ पता नहीं, रसूलुल्लाह के साथ रहे उम्र भर, कुरान ही कुरान था उस जमाने में, इतना चर्चा इसका हुआ करता था, कहते हमें तो पता नहीं। तो भाई ढूंढो कहीं से, क्योंकि कहने वाले तो बड़े मौत पर थे, उनमें अगर के उम्र भी थे, यानी ऐसे सहाबी कि जी ठीक है हम तो पढ़ा करते थे। कुछ रवायतों में है कि उन्होंने कहा कि रजम किया भी करते थे, अल्लाह क्या हुआ था आज को, अब ढूंढ रहे हैं, तलाश हो रही है। ये अजीजा ने मन कहीं कोई तारीख का अफसाना नहीं है जो मैं उतर रहा हूँ, ये खुद बुनियादी रवायात में, ये जो सहाया सिक्का मैंने बयान की है ना, हदीस की मोतबर तरीन 6 किताबें सुन्नी हजरात के यहाँ, याद रखिएगा शिया हजरात की अपनी है अलग, ये सुन्नी हजरात की है, इनमें सुनने इब्ने माजा इन्हीं में है। ये उस हदीस की किताब के अंदर के ढूंढते उन्होंने कहा कि हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा के पास जाइए, इसके पास चले, क्योंकि हजूर तो वहां तशरीफ़ वहां क्याम किया करते थे, यानी और वही हजूर की वफात हुई थी, उनसे पूछे, उनसे जाके पूछा, उन्होंने कहा हाँ बेटा ये थी दोनों आयते। उन्होंने कहा कि फिर हमें वो दे दीजिए, फिर सुन लीजिए, माजल कोई अफसाना नहीं है, हदीस की किताब की रिवायत है। उन्होंने कहा कि बेटा ये खजूर के पत्तों के ऊपर लिखी हुई थी, और वो खजूर जो के पत्ते जो थे वो अंदर
कमरे में पलंग के पायती या सहारे कहीं रखे हुए थे। तो सूर्य की जब वफात हुई तो हम अहले खाना तो सफरा तफरी में परेशानी में मजरूफ हो गए, होश ही नहीं रहा। सेहन में बकरी बंदी हुई थी मेरी, उसने जो शोर सेवन सुना तो रस्सी तोड़ा के भाग के चली गई अंदर और वो उस बच्चे को खा गए। अब इन्हें ढूंढ कर आगे रुखे देवा देकर इन आयतों को, यानी और दुनिया में कहीं वजूद नहीं है इन आयतों का, वो एक ही पत्ते पे लिखी हुई थी। और अहमियत खुद रसूलल्लाह के घराने में भी कुरान की आयतों के ऊपर ये थी कि वो लिखी हुई है तो वहां रखी हुई है कहीं, और बकरी जाती है वो खा जाती है और आयतें गुम हो गई। हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को लोगों ने कहा, पहले भी कहा और उनके जमाने तलावत में भी कहा कि आप अब तो इख्तियार आपके हाथ में है, वो दो आयतें कुरान की आप कहते हैं, हम कुरान में पढ़ा करते थे उसमें अमल होता था, वो अगर इस तरह नहीं मिली तो आप तो इतने मुतबर हैं शाहिद हैं, उन्हें कुरान में दाखिल कर दीजिए। कहने लगे मैं डरता ये हूँ कि लोग कहेंगे कि लीजिए साहब उमर ने कुरान में भी इजाफा कर दी, डरता हूँ इजाफा कर दिए। कहने लगे फिर होगा क्या, खुदा का हुक्म है ये, कोई आयत ऐसी नहीं है कि यूं ही हकायक से मुतल्लिक हो के अच्छा रहे रही ना रही ना रही, इतना बड़ा हुक्म है कुरान खुदा का, वो गुम हो रहा है दूसरी जगह कुरान में कहीं है ही नहीं लिखा, वो आयत किसी जगह मौजूद नहीं है, तो आप क्या करें। उन्होंने फरमाया, यानी इनकी रिवायतों के मुताबिक उन्होंने फरमाया कि आप ऐसा कहिए आप करें कि कुरान में इसे दाखिल तो ना करें लेकिन अमल इसके ऊपर, तो खुदा का मंशा यही था ना कि इसके मुताबिक अमल हो, तो ठीक है अमल कर लीजिए जना। तो चुनाचे ये आयतें कुरान के अंदर नहीं है, अमल इनके ऊपर हो रहा है। आपको मालूम है मौजूदा कुरान की जो शक्ल है इसके मुताबिक कायद क्या है, इस कुरान के मुतल्लिक अकीदा यह है कि इसमें बेशुमार आयात ऐसी हैं करीबन 500 के करीब बनाकर, कि इतनी सी किताब में 500 के करीब आयात ऐसी हैं कि जो पढ़ी जाती है लेकिन उनके ऊपर अमल मंसूख है। कुरान में नहीं लिखा हुआ कि इस आयत का अमल मंसूख है ना, ये इन्होंने फैसला किया हुआ है, खुदा ने अपनी किताब के अंदर वो हुक्म दिया हुआ है, उसकी हिफाजत का जिम्मा लिया हुआ है, और बाद में इन उलमा हज़रात ने ये फैसला किया है कि ये मंसूख है, वो मंसूख है। तो बेशुमार आयात जो है वो इब्तदा में जो गिनी थी करीबन 500 बंदी थी कि पढ़ी जाती हैं, क्योंकि भाई पढ़ी फिर क्यों जाती हैं, उनका के स्वाब जो होता है तलावत ना इन्ना स्वाब ही कट जाए अगर उसे जो बढ़ा लीजिए, लेकिन उनके अमल मंसूख है। और कुछ ऐसी आयात हैं कि जो कुरान के अंदर तो नहीं है लेकिन हुक्म उनका जो है वो जारी, बात हुई ना उस किताब की जिसकी हिफाजत का अल्लाह ने जिम्मा लिया। अजीजान मन, मुझे तो ना उन लोगों से कुछ कहना है जिन्होंने ये सारी रवायात वजह की और घड़ी और अफसाने आपने शामिल किए, उनके सामने एक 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 साजिश थी, एक स्कीम थी, उसके मातहत उन्होंने किया, उन्हें तो कुछ नहीं मैं कह रहा। मैं पूछता ये हूँ कि इस 1300 साल के अंदर मुसलसल और मुतवाजर ये सारी चीजें आपके यहाँ आइम्मा इकराम, उलमाए अज़्ज़ाम, इतने इतने मुफस्सर, इतने बड़े बड़े मुहद्दिस, सारी उम्मत मुसलसल चली आ रही है, ये सब इन किताबों को जिनमें ये सब कुछ मौजूद है सीने से लगाए लगाए चले आ रहे हैं, और जिसने भी कभी इनके खिलाफ आवाज उठाई फांसी पे चढ़ा दी। जिंदगी के बहरहाल अजीजा ने मान मैं कहा करता हूँ तो मैं तो आप आखिरी दौर में हूँ,
आप आबाद मेरे इन चीजों के साहिब हैं, मेरे नजदीक मेरा ईमान ये है। तो ये किताब अजीम, इसका हर फर्द पर दस दस पर छोटा छोटा, जिस तरह से अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया, हजूर ने उसी तरह महफूज मक्तूब किताब की शक्ल में उम्मत को दिया, और आज हमारे हाथ में ये उसी शक्ल के अंदर मौजूद है। इसमें एक हर्फ का तगैर को बदल तस्लीम करना, खुदा के उस वादे को झुटलाना है जो उसने कहा है कि हमने इसे नाजिल किया और हम इसकी हिफाजत के जिम्मेदार हैं। मेरा ईमान ये है, जो कुछ इसके खिलाफ जो कहे इंसानों का वादा करता है, साजिशें हैं, मुझे इससे परवाह नहीं किसने किया और किसने नहीं किया, लेकिन बहरहाल दीन को और कुरान को और रसूलुल्लाह को उससे कोई वास्ता नहीं है। क्या अर्ज करूं कि क्या बीती है, क्या गुजरा है। ये किताब अजीम एक इंकलाब है दुनिया, बहुत बड़ा इंकलाब है मफाद परस्त गुरुओं के खिलाफ। ये उन गुरुओं की तरफ से खास साजिश थी कि इसको किसी तरह खत्म ही कर दिया जाए। अब ये जो जिस शक्ल में ये यूं है, यूं खत्म कर देना तो इसका, मिटा देना तो इसका उनके लिए मुमकिन नहीं था। लेकिन तो फिजिकल शक्ल में, किताब की शक्ल में आपके पास ये रहने दी उन्होंने, इसका जो भी इसका असर नतीजा मकसद थी वो सारी खत्म करके रख दी हुई है। ये हकायद है इस किताब के मुतल्लिक। और ये सिलसिला को पुराने जमाने का नहीं, मेरे तो क्रेजे में नासूर है, अजीजा ने मान जख्म भी नहीं है, रिश्ते नासूर बन गए। अभी हाल में हमारे यहाँ मौजूदी साहब का ये बयान खाली हुआ है, तुम्हें इस्लाम में भी आपने देखा हो, उन्होंने कहा कि कुरान करीम 7 जुबानों में नाजिल हुआ था, अल्लाह ताला ने इसे 7 जुबानों में नाजिल किया, रसूलुल्लाह ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसे 7 जुबानों में उम्मत को दिया था। हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु के जमाने तक ये 7 जुबानों में कुरान मौजूद थे। उन्होंने अपनी मर्जी से इनमें से 6 जुबानों के कुरानों को जला दिया और सिर्फ अपनी मर्जी से एक कुरान को बाकी रखा, हालांकि इसके लिए न खुदा ने हुक्म दिया था न रसूल ने हुक्म दिया था। ये जिसे आप माजल्ला लिए फिरते हैं कुरान कह के, उसकी भी ये पोजीशन। मैं कह ये रहा था कि रजम की सजा कुरान में नहीं है, हमारे यहाँ ये कहा जाता है। और जो मैं कहा करता हूँ कि मजहब में कौन से अकल के चिराग गुल हो जाते हैं, सोचिए इसी कुरान में ये है कि ये आगे चल के बयान करूंगा कि कुरान माहौल, अफराद की नफ्सियात, उनकी तरबियत, इनका कितना लिहाज करता है सजा देने में। कुरान में ये चीज है कि ये जो सजा है ये उन शरीफ जादियों के लिए है, अच्छी घरानों में तरबियत हुई हो। हमारे यहाँ जैसे मौजूद घराने कहा करते हैं, मोहसनात कुरान उनको कहा करता है, और उस जमाने में अरबों के यहाँ घरों के अंदर ये लौंडियां जिन्हें आप कहते हैं, ये भी अब तो मुलाजमा भी वो नहीं होती, हमारे यहाँ जो लौंडी की कैफियत होती है, यानी उसकी न तालीम न तरबियत वो कुछ नहीं होती थी। कुरान ने इन दोनों में फर्क किया है, कहा यह है कि ये क्योंकि इनकी तालीम और तरबियत नहीं हुई हुई होती, ये इनको एहसास ज्यादा नहीं होता, इसलिए इनकी सजा आधी है शरीफ बीवियों की सजा से। कुरान में किसी ने ये नहीं सोचा हजार साल कि अगर रजम की सजा है सजा की शरीफ दादियों को, तो ये लौंडियों को उसकी आधी सजा कहाँ दी जाएगी, यानी अद्धा हिस्सा उन्होंने पत्थर मारे जाएंगे, दूसरे पासे नहीं मारे जाएंगे, तो रजम की आधी सजा कैसी। गिनती के 100 दोनों की तो आधी होगी के 50। ये जो रजम है संसार करना, आधा आधा गार के जमीन में पत्थर मार मार के मारना,
किसकी यादी सुना क्या होगी, किसको जरूरत है ये पूछे इनसे, पूछे प्रोफेसर का फतवा लगे। बाहर कुरान में ये सजा है, कोरों की सजा, जलदकम की सजा। अब हमारे यहां अब सजा तो ये है इतनी, क्या करें, सजा आती है आगे। फिर माफी चाहता हूँ बेटियों से, शर्त ये है हमारे यहाँ फिका में कि ये जो है ये अमल इस तलाक का, जना का, समझ लिया आपने, इसके लिए चार ऐनी गवाह होने चाहिए। कहने लगा की कीमत है जी, कहने लगा 100 रुपया। कहने लगा 100 रुपया कीमत, कहने लगा एवं डरना साड़ियां छोटा नहीं देता के नाम है, इस पर 10 रुपये। सजा तो वो है, करने की क्या बात है, जरा देखिए तो सही शर्त क्या आज हुई है। चार एनी गवाह है, आई विटनेस, कभी आज तक किसी सूरत में भी ये शर्त जो है ये पूरी हो सकती। और फिर अगर मैं आपको, मैं कभी फिकर में जाया नहीं करता यहाँ, वो तो बड़ी अजीब अजीब शर्तें होती हैं। ये भी शर्त है कि अगर दारुल हरम के अंदर कोई शख्स इस तरह से इस सेल का इर्तकाब करे और उसके बाद वो दारुल सलाम की तरफ आ जाए तो फिर ये जुर्म नहीं होता। यानी वाकया की जो लकीर आ गई है ना, आपके तरले खेत ही कुछ हुए फिर उसके बाद फिर गोटी गोटी करता इधर आ जाए तो फिर जुर्म कोई नहीं। तो ये अधिकारी मैं तो एक आप बताता हूँ ये अर्ज करने के लिए कि आप देखिए कि ये जिससे हम कहते हैं यहाँ इस्लामी निजाम वगैरह नासिज होगा, ये है वो फिकर है। गवाह भी मिल जाए, जुर्म भी साबित हो जाए, उस पर भी दिल पसीज जाता है 100 कोड़े। अब कोड़े तो ये समझे गए ना यहाँ के बैस, पूछा गया कि ये तो बड़ी सख्तदार है। अदूदी साहब ने फरमाया है अपनी तफसीर में लिखते हैं कि अगर बूढ़ा हो, कमजोर हो, समझा जाए बर्दाश्त नहीं कर सकेगा तो ये नहीं हुआ कि सर उसको फिर माफ कर दिया जाए, नहीं। लेकिन नहीं, कानून कानून, उसका तकाजा पूरा करना होगा। फिर कैसे करना होगा, कहने लगे एक झाड़ू ले उसमें 100 तिनके मान ले, 100 तिनकों का झाड़ू और उसको यूं छुआ दे एक दफा, तकादा हो गया जुर्म का। तफसीर में लिखा है जीना ने मान, जुबानी कलामी को बात मजलिस की नहीं हुई है, वो तफसीर जिसके तर्जमे बाकी जुबानों के अंदर हो रहे हैं। तो जी हमें मन क्या कहेंगी बाकी काम है आपके इस इस्लाम के लिए। आज के बाकी अल्फाज पूरे कर लूं तो फिर मैं आगे बताऊंगा कि कुरान की सुनाएं किन शरायत से मशरूत हैं, किस माहौल में जी जाती है। आयत पूरी यूं कर दूं मैं जी, आप ये काम कीजिए मैं ये काम कर।
आदम मेरा पंजाबी समझेगा नहीं, उर्दू बगैर गल नहीं होंगी। किन्ना भी साढ़े हलवान वाले जगह होंगे ने उन्होंने कहने जरा तू कढ़ा रहा है बहुत जी समझेगा ये कि बात क्या होती है। वो जो जुड़ा होता है ना वो उसके यहाँ लिया हुआ होता है, मुसलसल चलने से उसके अंदर बड़ी हीट पैदा हो जाती है, तो जरा सा उसको रोक के उस जुए को जरा सा ऊंचा करते हैं। तूने माने उन्दे आ गए ना तू के लिए जाना ना ते आओ जो कहने नहीं वो थोड़ी जी तू बढ़ा रहा है जी मैंने कले हार के थोड़ा जहा जुआ होता इसे साहब तू बढ़ा लेने मेरी इस तरह साहब यहां से तुम ही तर्जमा कर दिया जी जो मैनू नहीं आता। अच्छा जी हाँ फजलतु कुल्ला वाहिद मिन हमा मेहता जल्दतन वला ताखुज़कुम बिहिमा रासतुन फी दीनिल्लाह इन कुंतुम तुमिनून बिल्लाह वल यौमिल आखिर। आम तर्जमा यह किया जाता है कि फिर ये सजा देने में तुम्हारी नरम दिली रकीबुल गलमी इससे नरम दिली से काम न लेना, यानी जेन में यह आता है कि फिर वट के बाहर हाँ जरा सी नरमी ना बरसना। ये भेद मारने या जल्दतन मारने के मुतल्लिक नहीं है, ये है ला ताखुज़कुम जजों के मुतल्लिक कहा गया है कि याद रखो अदालत की कुर्सी पे तुम बैठे हुए हो, तुम्हारे दिली जज्बात इस सजा को इस हुक्म को नाफिज करने के रास्ते में रोक न बन जाए, तुम्हें रोक न दे इस चीज से। अदल का मामला है, अदल के मामले में जो भी जुर्म की तुम सजा समझते हो तुम्हें उसे नाफिज करना होगा। ताहुद के माने होता है किसी चीज का दामन कश हो जाना, पकड़ लेना उसको। वो जज भी तो इंसान होते हैं, हो सकता है कि उनके अंदर भी कुछ ये मुख्तलिफ किस्म के जज्बात भी हो। इसमें बड़ी चीज कही गई है जजों के मुतालिक कि उनकी इंफरादी या ये सभी जो अंदर की खसूसियात हैं, कोई नरम दिल होता है और उसके मुकाबले में कोई सख्त दिल भी तो होता है, तो सवाल ही नहीं कि वो नरम दिल है या सख्त दिल है, उसने तो कानून के मुताबिक जुर्म की सजा का कमल पर ईमान है। तो याद रखिए कि ये तुम्हारा जाती जज्बात जो है उसके रास्ते में रोक नहीं बनने चाहिए, ये भी हो। आगे है वल यश हद अजाबहुमा तायसकुम मिनल मोमिनीन। इसके माने ये किए जाते हैं कि सजा देनी हो ना तो फिर एक पूरा एक दंगल इकट्ठा करो जमात मोमिनीन का और उनके सामने ये सारा कुछ करो। आप सोचिए कि जो कुरान तकरीम इंसानियत की इतनी पासदारी करता हो उसके यहाँ ये होगा कि मुजरिम को ये सजा दी जानी है तो उसके लिए एक अम्बो इकट्ठा करो, एक मजमा उसके लिए लगाओ। ये जो है वल्यश हद, किस किस्म की बदली सजा देने के लिए, जैसे हमारे यहाँ डॉक्टर खड़ा होता है, ये वल्यश हद है, गवाह है, ये सिर्फ शहादत है इस अमर की। तो ये जो चीज है तन्हाई के अंदर उस कोठरी के अंदर ये चीज जो है, ये ऐसे ना हो कि वो सिर्फ मुजरिम वहां हो। और ये जल्लाद का लफ्ज आपने देखा, ये जल्दतन सही था, बात तो ये था वो यूं मारने वाला, और आप जल्लाद का लफ्ज आप जानते हैं हमारे यहाँ किन मानों में इस्तेमाल होता है, कि ये सूरत ना हो कि तन्हा वो हो तन्हा ये हो। इसमें खुद इस जल्लाद जो ये मारने वाला है इसके जल्लाद भी तो बीच में आ सकते हैं, हो सकता है कि जाती तौर पर इसको भी कुछ कद हो उससे। इसलिए कहा यह कि ये दो ही नहीं होने चाहिए, तो विटनेस भी उसके साथ, शाहिद भी उसके साथ खड़ा करो, जो ये देखे कि वो सजा उसके मुताबिक है जो दी जा रही है, कहीं ना सख्ती बरती जा रही है ना उसमें रियायत बरती जा रही है। शाहिद है लफ्ज़ इसमें,
मजमा नहीं है, शहादत में है। वो आज मैंने कहा ना कि आज के कानून में भी मेरा ख्याल है कि डॉक्टर भी होता है, शायद जेल का भी कोई अफसर होता है। ये कुरान का वो अहवाल या शान है कि वो तन्हाई में ये ना हो कि वो एक कोहली के अंदर जल्लाद हो और मुजरम हो और जिस तरह से जी चाहे उसको ये करे, नहीं, उसके सामने वो शाहिद होने चाहिए, यूं ये सजा दी जानी चाहिए। ये है सिर्फ एक आयत जिसमें जना की सजा के निकलने। अब आइए कि ये सजाएं जो कुरान ने खुद तजवीज की हैं, चार ही तो जुर्म है जिनकी सजाएं खुदा ने खुद तजवीज की हैं कुरान में, जुर्म बगावत, जुर्म कतल, जुर्म सरका और ये जुर्म इस्म। बाकी जो है उनको जुर्म करार दिया है, मायूब करार दिया है, उनकी सजाएं इस्लामी ममलकत पे छोड़ दी है कि वो हालात के तकाजे के मुताबिक खुद सजाएं तजवीज करे, अपने जाब्ता कानून में खुद उनका तय्यन करे। लेकिन ये जो कुरान ने तजवीज की है या जिनके मुतलक इजाजत दी है इस्लामी ममलकत को, ये किसके मुतलक बात हो रही है? ये इस्लामी ममलकत के मुतलक बात हो रही है, ये इस्लामी निजाम के मुतलक बात हो रही है। इस्लामी निजाम वो होता है कि जिसमें अकदार खुदाबंदी अमलन नाफिज होती है। अकदार खुदाबंदी से पहली चीज, उसमें अव्वल शर्त यह है तगैयुर नफ्स, ज़हनियतें बदली जाती हैं, नफ्सियाती कैफियतें बदली जाती हैं, तालीम और तरबियत से उसके अंदर एक इंकलाब पैदा किया जाता है। वो माशरा इन अफराद पर मुश्तमद होता है जिनमें ये तगैयुर नफ्स आ चुका होता है। ईमान नाम ही इस चीज का है कि अंदर की तब्दीली जो है उसका एतराफ जुबान से करे। अंदर तब्दीली नहीं है तो जुबान से इस किस्म के अल्फाज दोहराने का नाम ईमान नहीं है। ये मोमिनीन की जमात का जिक्र हो रहा है, ये इस्लामी ममलकत और इस्लामी निजाम का जिक्र हो रहा है। अब इस इस्लामी निजाम में क्या कैफियत पैदा हो जाती है, मैं इसी निजाम अदल को लेता हूँ। अदल का दारो मदार शहादत पर होता है। बड़ी अहम चीज है शहादत। ये लॉ जानने वाले हजरात आज भी जानते हैं कि सबसे मुश्किल तरीन जो कानून है वो कानून शहादत है। शहादत का कानून जो जीने आए बना लिए। इस्लामी निजाम ने, अब कहिए तो मैं कह दूं कि मुसलमानों में इससे मुराद मेरे को मुसलमान है, हम नहीं है। इस्लामी निजाम में आप देखिए गवाह जिसे हम कहते हैं उसकी कैफियत क्या होती है। 4/135 या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू क़वामीन बिल्क़िस्त शुहदा लिल्लाह। इस तरह से अपने अंदर तगैयुर नफ्स पैदा करने वालों, ईमान लाने वालों, अदल का कायम करना तुम्हारा एक फरीजा है। इसके लिए शहादत देने के लिए जाओ तो ना मुद्दई की तरफ से जाओ ना मुद्दा अलह की तरफ से जाओ, खुदा की तरफ से गवाह बन के जाओ। मन हम तो आज इन लफ्जों के भी माने नहीं समझ पाते, मुद्दई मुद्दा अदा नहीं, मुल्जम और मुस्तगीस की तरफ से नहीं, खुदा की तरफ से जाके शहादत दो खुदा की तरफ से। सुनिए अजीजा ने मन, वलौ अला अन्फुसकुम, खा वो शहादत तुम्हारे अपने खिलाफ ही क्यों ना जाए। या अल्लाह, सुन रहे हैं ये कौन से शायद होंगे इन जनाब,
वो तुम्हारे अपने खिलाफ क्यों ना जाए। अविल वाले बहन तुम्हारे माँ बाप के खिलाफ भी क्यों ना जाए। वल अकरबी तुम्हारे अज़्ज़ा और रिश्तेदारों के खिलाफ भी क्यों ना जाए। जी वहाँ खड़े होके अदालत में इन यकुन गनीयन और फकीरन ये ना देखो कि जिसके खिलाफ बात हो रही है वो दौलतमंद है या गरीब आदमी है। उसकी पोजीशन को मत देखो। अल्लाह औला बेहमा तुम तो खुदा की तरफ से दुआ बन के आए हो, फ्री कैन की तरफ क्यों देख रहे हो। अल्लाह का हक इनके मुकाबले में ज्यादा फायद है। सही बात कहने में जाति तुम्हारे अपने जज्बात का चंद दखल अंदाज ना हो जाए। वाइन तलबू गोल मोल बात ना करो, सास दो टोक बात करो, जुमानी बात ना करो, और तो रजू गुरेज की राहें तलाश ना करो कि जाना ही नहीं पड़े शहादत के लिए। समझी शर्म ना होने तो सवारी नहीं है, तुम पर तो खुदाबंदी खरीदा है। और अगर ये कुछ करोगे तो हो सकता है कि अदालत को या वहाँ जो हाजिर हैं उनको तो तुम किसी तरह फरेब दे लो। फइन्नल्लाह काना बिमा तअमलूना खबीरा, उस खुदा को क्या जवाब दोगे कि जो तुम्हारे दिनों के हालात से भी वाकिफ है। ये है वो निजाम खदीजाने मन जिसके अंदर ये सजाएं हैं। दूसरी जगह ये समाज को ये कहा कि याद रखो 2/282 निजाम इसकी जमानत दे कि गवाह को किसी किस्म की कोई तकलीफ नहीं पहुंचाई जाएगी, ना उसको नुकसान होगा। ये पूरा निजाम होगा, उस निजाम के अंदर रखो ये सारी चीजें जो कानून है कुरान ने दिए या जराइम दिए हैं। गवाह को किसी किस्म की तकलीफ नहीं पहुंचाई जाएगी, नुकसान नहीं पहुंचाया जाएगा। ये तो हुए गवाह। जजेस के मुतालिक है, और आपको मालूम है कि मुखातब किसको किया गया है, जज की हैसियत से भी एक नबी से कहा जा रहा है। 38/26 3/26 याद आऊ दो इन्ना जालना का खलीफा तन फिल अर्द, ऐ दाऊद तुम्हें इकदार दिया गया है यहाँ लोगों के मामलात के फैसला करने का। हाकुम बैनन्नास बिल हक, लोगों में अल हक के मुताबिक फैसले करो। अल हक तो कहिए खुदाबंदी को कहते हैं, उसके मुताबिक फैसले करो। और अगली बात है वला तत्तबिल हवा, अपने जाती जज्बात को कतन उसमें दखल अंदाज न होने दो। ये कोई आसान बात कि जाती जज्बात जाती ख्यालात आने ही ना पाए उसके अंदर, लेकिन कुरान तो तरबियत उस किस्म की करता है। नबी से कहा जा रहा है कि जज की हैसियत से बैठे हो अदालत की कुर्सी पर, अपने जज्बात को कतन उसके अंदर दखल अंदाज न होने दो। किस वास्ते भाई दिल्ला का अन सबील अल्लाह, जाती जज्बात आए तो अल्लाह के रास्ते से तुम गुमराह। ये हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के साथ और उससे भी आ गया वो राजे अकदस आजम के जिससे बढ़कर आसमान की आंख और आदिल किसको तसव्वुर कर सकती है, देखना तो एक तक रहा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। हुक्म हुआ है 5/49 हुक्म ये है कि वह अलैहिकुम बैनहुम बिमा अंजलल्लाह, ये रसूल इन्हें फैसले करो तुम अदालत की कुर्सी में बैठते तो मा अंजलल्लाह के मुताबिक फैसले करो, कुरान के मुताबिक फैसले करो इनमें। वला तत्तबे अहवाहुम, इनके ख्याल जज्बात रियायतें किसी किस्म की असरअंदाज न होने पाए।
جب وہ انبیاء کرام اور رسل کو یہ تاکیدیں کر رہا ہے تو آپ سوچ لیجئے کہ جو بھی ان کی جانشینی میں عدالت کی کرسی کے اوپر بیٹھے گا اس پہ کیا کیا ذمہ داریاں نہ آئے ہوں گی. گواہ تو وہ اور ججوں کی یہ کیسی ہے. اس کے بعد اگلی چیز جو قرآن نے کہی ہے وہ پورا ماحول ایسا کریٹ کرتا ہے کہ جس کے اندر یہ جرائم جو ہیں یہ صرف ایکسیپشن کی شکل اختیار کر لیتے ہیں, معاشرے میں عام نہیں ہوتے. پہلی چیز جو میں نے آپ سے کہی ہے کہ قرآن نے خود کہا کہ غریب زادیوں کے مقابلے میں ظالم کی سزا آدھی ہے. پہلی تو یہی بات آ گئی, حالانکہ معاشرہ ایک ہی ہے, اس معاشرے میں بھی مختلف افراد ہیں جن کی تعلیم میں تربیت میں فرق ہے. تو اس زمانے میں یہ جو لوہڑیاں تھیں ان کی تو حیثیت ایسی ہے, ہم اس کی مثال ہی نہیں دے سکتے, ملازمہ کی مثال تو دی نہیں جا سکتی. قرآن نے خود کہہ دیا کہ نہیں, ان کا یعنی ان کی تربیت, ان کی ذہنی سطح اتنی اونچی نہیں ہوتی کہ یہ جرم کی شناخت کا اچھی طرح احساس کر سکیں. ان کی خود ہی آدھی سزا تجویز کر دی, اور اس کے مقابلے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی گھرانے کی خواتین سے کہا کہ اگر تم سے کبھی خدا نہ کردہ اس قسم کا جرم کر دے دعا تو دگنی سزا دی جائے. جی دیکھ رہے ہیں کہ تین کیٹیگری تو یہی ہو گئی ہمارے سامنے. ایک عوام کے جن کی عام تربیت و تعلیم ہوئی ہوئی ہے یہ سزا, ان میں سے جن کی تعلیم و تربیت نہیں ہوئی ہے گوار ہیں ابھی تک خود ہی ان کی آدھی, اور ان میں سے جن کی خاص طور پہ تربیت و تعلیم ہو چکی ہوئی ہے ان کی دگنی سزا. اور کہا اس لیے کہ تمہارے ان اعمال کے متعلق اس کا اثر تمہاری ذات تک نہیں رہے گا, معاشرہ تمہاری طرف دیکھ رہا ہے. وہ جو حضرت عمر کا وہ قول ہے کہ جب بھی کوئی قانون نافذ کرتے اناؤنس کرنے کے بعد سب سے پہلے گھر آتے آتے گھر والوں سے کہتے کہ یہ بات میں نے آج اناؤنس کی ہے, اچھی طرح احتیاط برتو کہ اس کی خلاف ورزی ذرا سی ہونے نہ پائے. یاد رکھو یہ باقی باہر والے تمہاری طرف پرندوں کی نگاہ سے دیکھ رہے ہیں کہ تم کیا کر رہے ہو, تمہاری ذرا سی حرکت ان کے لیے نظیر بن جائے گی. اگر تم نے ایسا کیا تو قرآن کے الفاظ میں دگنی سزا تمہیں دوں. اسلامی معاشرے کے اندر اور یہ واقعات حضرت عمر کے زمانے کے موجود ہیں, ایک شخص کے ملازموں نے غلاموں نے یہ سمجھ لیجیے کسی کی اونٹنی لی چوری کی دبا کیا آ گئے گرفتار ہوئے, شاید عدالت کے ماتحت نے سزا دے دی جرم چوری کے جرم کی. حضرت عمر نے ان سے پوچھا رضی اللہ عنہ کہ یہ تم نے کیوں یہ ان کی اونٹنی چرائی, کیوں یہ چرا کے اور گوشت کھایا. انہوں نے کہا کہ صاحب ہمارا مالک ہمیں کتنے کتنے دن بھوکے رکھتا ہے, بتیری کوشش کی کہ ہمیں مل جائے وہاں سے کھانے کے لیے, ہم تو بھوک کے مارے مر رہے تھے, ہم کیا کرتے, باہر نکلے یہ ایک اونٹنی تھی ہم نے اس کو ذبح کیا اور کھا لیا. کہنے لگے اچھا یہ بات ہے, کہنے لگا تمہیں تو پھر کوئی جرم نہیں, اور مالک کو بلایا ان کے کہا سزا تمہیں ملے گی اس جرم کی کہ تم نے انہیں مجبور کیا اس جرم کے ارتکاب کے اوپر. حضرت عمر نے قید کے زمانے میں غلے کی چوری کے اوپر سزائی معاف کر دی, اور انہوں نے کہا یہ تھا کہ سزا اگر اس کی کسی کو ملنی چاہیے جو اپنے بھوک کی وجہ سے کہیں سے کوئی چیز لے کے بھوک مٹانے کو کوئی چیز چوری کر کے کھا لیتا ہے, کہا تھا کہ اصل تو یہ بات ہے کہ اس کی سزا مملکت کو ملنی چاہیے کہ مملکت کی ذمہ داری تھی اس کو روٹی دینا, اس کو جو روٹی نہیں ملی تو مملکت نے اپنے فریضے کی ادائیگی میں کوتاہی کی ہے نا, تو جرم تو مملکت کا ہے. انہوں نے کہا کہ اندھیر بتا دا فرماؤ کہ جو خود مجرم ہے وہ ہے عدالت بن کے جرم کی سزا عائد کر رہا ہے.
जो खुद मुजरम है, वो काजी बन रहा है। अजीब शक्ति ये कहां निगाह जाती है, मुजरम काजी बन रहा है, उनके जुर्म की सजायत कर रहा है, सोच ही रहा जुर्म किसका है। यही चीज थी ना जो आपने कहा था कि इंसान तो एक तरफ अगर दगला के किनारे कोई कुत्ता भी भूख से मर गया तो उम्र से उसकी भी बात खुश होगी। उनका ये कहना है ना कि ये जो इस किस्म के जरायम होते हैं, ये उस फर्द के खिलाफ जुर्म की दरखास्त नहीं देनी चाहिए, मनलकत हुकूमत के खिलाफ दरखास्त देनी चाहिए कि तुमने इंतजाम सही नहीं किया इसलिए मेरा जहज हो गया। उन्होंने कहा था कि अगर किसी की अपनी गफलत की वजह से, साहब की वजह से किसी की चोरी नहीं होती, वो हो जाती है, तो मनलकत का यह फरीजा है कि जिसकी चोरी हुई है जो उसका गया है वो तो मनलकत उसका पूरा करे। क्योंकि मनलकत ने ये हलफ उठाया था कि मैं तुम्हारी जान माल इज्जत आबरू की हिफाजत करूं, तो हम कासिर रहे हैं ना उसकी हिफाजत करने में। अब अगली बात जो है मुजरम की, जिसे आप कहते हैं मुजरम का मामला हमसे है वो तो हम समझ लेंगे, ये जिसका नुकसान हुआ है उसके लिए मुजरम हम हैं। नजर तो हमारे यहाँ रह गए वो स्टेट वर्सेस स्वतंत्र अल्फाज ही है वो, जिसमें सरकार कहते हैं कि वो मुस्तगीर बन जाया करती, तो ये नहीं यहाँ हो रहा कि जिसका नुकसान हुआ है उसके नुकसान की तलाशी जो है वो सरकार करती है। कुरान करीम में तो इस बात के लिए बड़ी अहम चीज है, ये वो 2:50 बात तो यहूदियों के जमन में कही गई है, लेकिन असूल उसके अंदर बड़ा अहम है। कहा तुम्हारी कैफियत यह है कि सुना अंतुम हा उलाये का पलूना अंकुशा तुंगा सुख रजूना परी तुम हिम तुम हिम दे आ रहे हैं सदा हरूना आ रहे हम जिसमें रजवान वही या तू तुम उसारा तो पा दू। अगला टुकड़ा वहुआ मुहर्रम होना आ जाए तुम्हें खराज हूँ। कहा तुम्हारी कैफियत यह है कि पहले तुम इस किस्म की सिचुएशन पैदा कर देते हो कि तुम्हारे अपने हाथ के ही माशरे के गरीब कमजोर मिस्कीन लोग जो है उनको घरों से निकाल देते हो, तो निकाल देते हो तो दूसरे लोग उनको गुलाम बना के ले जाते हैं, तो गुलाम बना के ले जाते हैं तो फिर तुम्हारे यहाँ की अरबाब शरीयत कहते हैं कि गुलामों को गुलामी से छुड़ाने में बड़ा सवाब होता है, और फिर तुम बैठ के चंदे करते हो उन गुलामों को छुड़ाने के लिए, और फरेब दे देते हो कि हम बड़े सवाब का काम कर रहे हैं। वह हुआ मुहर्रम हो अजय तुम इतराज हो, तुम समझते नहीं हो कि उनको घरों से जो निकालना था ये सबसे बड़ा जुर्म था तुम्हारे ऊपर आयल होता है। सिचुएशन ऐसी क्रिएट कर देते हो तुम कि जिससे दूसरे उनको गुलाम बना लें, इसको तो कभी लगा में तुम नहीं रखते। गुलामी का छुड़ाना जो है बस ये तुमने सोच रखा है कि ये बड़े स्वभाव का काम है, ऐसे अखबार पैदा करना जिससे कोई दूसरा गुलाम बन जाए, इसे तुमने कभी सोचा ही नहीं कि ये भी वो जुर्म है। ये अजीजा निमान असल गुण और इस्लाह निजाम का, इस्लामी निजाम का, ऐसे हालात पैदा करना जिसमें लोग मजबूर हो जाए जराम के लिए, ये बादल का निजाम है। उसके बाद इन जरायम की सजा के लिए, अदल के लिए, इनके तलाशी के लिए जितने जीत जाए इंतजाम करते चले जाओ। वो कहता है वो असल बात तो वो है कि तुमने वो इस किस्म का माहौल क्रिएट किया जिसके अंदर ये जरायम आम हो गए। वो बार बार इस निजाम को मुजरम करार देता है।
ये अब आप इसकी रोशनी में आप सोचिए कि अब सजाएं या ये जरायम। ये पहली चीज तो ये है कि फिर वो कौन लोग रह जाएंगे कि जो इस किस्म के जुर्म के मुतलिम हैं। हर शख्स को उसके और उसके बाल बच्चों को उसकी रिज़्क की जरूरियात जिंदगी की बहम रसानी हुकूमत का फरीजा हो। हर शख्स को ये चीजें देना हुकूमत का फरीजा हो। ये मिलती हूं ये सब कुछ किसी की जरूरत रुकी हुई ना हो। और इसके बाद भी अगर कोई शख्स किसी से चोरी करके कुछ लेता है तो उसको तो बड़ी बार देनी चाहिए। साइकोलॉजी के अंदर बाद इस किस्म की नफ्सियाती बीमारियां लिखी गई हैं कि ये सारा कुछ करने के बावजूद वो उनका रुझान कानून सीखने की तरफ ही जाता है। और वो खुद ये कहते हैं कि इस किस्म की बीमारियों का इलाज खौफ के जरिए कराया जा सकता है। ये वो जो सजाएं आप देखते हैं कहीं कहीं ये सिर्फ उस किस्म की नफ्सियाती बीमारों के लिए और वो तो एक्सेप्शन होते हैं माशरे में। सही माशरे का मामूल जो है नॉर्मल कंडीशन तो सेहत की होनी चाहिए ना। बीमारी एक्सेप्शन है ना। फर्ज की जिंदगी के अंदर भी जिंदगी तंदुरुस्ती की रहनी चाहिए ये नॉर्मल है ना। बीमारी उसके अंदर एक्सेप्शन आती है। माशरे के अंदर कानून के मुताबिक अमल करना ये मामूल है इस्लामी माशरे का। उसमें इस किस्म की कानून शिकनी के वाकयात जो है ये एक्सेप्शन है। ये एक्सेप्शन जो है ये उस ज़हनियत की वजह से। पहली चीज इस माशरे ने ये की थी कि तगैर नफ्स किया युअल्लिमुहुमुल किताबा वल हिक्मा। नबी का फरीजा ये है कि वो कानून की तालीम दे और उसकी गर्ज़ो ग़ायत बताए। वायुज़क़ीहिम इस तरह से उनकी ज़ात की नशवो नुमा करे। ये पहला फरीजा है इस्लामी मुल्क़ इस्लामी निज़ाम का। ये कुछ जब करे और उस माशरे के अंदर अगर आप जिस किस्म के मरीज रह जाए तो इस अंदाज से जिसके अंदर ये चीज न हो वो कानून शिकने की तरफ जाए तो उसको वहां से रोकने के लिए ये तकलीफ या जिसको आप डर कहते हैं सजा जिसे आप कहते हैं ये उसके लिए है। और इसीलिए कुरान करीम ने सजाओं के साथ ये कहा वह ममताबा व आसरा। देख लो कि ये जो फैसले का डर है उसका भी इससे ये हो जाएगा। फैसला सुनाओ देखो अगर उसने इस्लाह का की गुंजाइश नजर तुम्हें आती है फिर सजा वाली बात नहीं। बात तो ये थी ना कि वो कानून के पाबंद रहे। ये चीज तभी तो ये सहबंद हो जाती है। वो भी मैंने जैसा कहा था वो कमजोरी होती है इंसान की जात के इस्तेहकाम की अदम नहीं होता उसमें। लेकिन बाद अवकात इस किस्म की चीजें इस ज़हनियत की भी होती हैं जो मैंने अभी कहा कि मरीज ज़हनियत होती है। अगर वो खौफ से यानी एक्चुअली वो चीज ना की जाए बल्कि उसको बताया जाए कि ये होगा अगर इससे ही उसके अंदर इस्लाह हो गई है और उसने ये तस्लीम कर लिया है कि वाकई मुझे ये नहीं करना चाहिए था आइंदा नहीं करूंगा। कहा कि अगर इसका इत्मीनान हो जाए अदालत को तावा और उसके बाद है असलाह कि उसको इस तरह से मुआफी दे के विजिलेंस उसके बाद रखे उसके ऊपर मुमलकत निगाहदाश रखे कि वो इत्तेफाक इस्लाह अपनी करता है। वो कहता है कि ठीक है इन्नल्लाह वहू रहीम। सजाओं के साथ ये जो चीजें हैं कुरान की आप देखिए कि पूरे इस निजाम के अंदर फिटिंग होती है सारी बात। माशरा ये हो माहौल ये हो उसके अंदर मामूल के मुताबिक जिंदगी इस तरह से बसर हो रही हो उसमें एबनॉर्मली
غیر معمولی طور پر اس قسم کے حادثے واقع آئے، ان کے لیے اس قسم کا نظام عدل ہو، اس قسم کا نظام شہادت ہو، اس کے بعد خوف دلانے والی ایک چیز ہے جسے قضاء کہا جائے، اگر اسی سے اس کے اندر اصلاح کا پہلو غالب آ جاتا ہے تو پھر اس کو اصلاح کا موقع دیا جائے۔ یہ سارا کچھ سامنے رکھنے سے پھر بات سمجھ میں آتی ہے کہ یہ قرآن کے جرائم کیا ہیں، ان کی سزائیں کیا ہیں۔ ان میں سے ہٹا کے اگر یہ چیز جو ہے صرف اتنے ٹکڑے کو اپنے سامنے رکھ لیا جائے کہ اس سو کوڑے یا بید اور بید ہوئے جو یہاں ہمارے ہاں موجودہ جیل خانوں کے اندر ہوتے ہیں، اور اس کے بعد نظام عدل یہ، نظام شہادت جہاں کا یہ، اس کے لیے مجھے تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہر نظام عدل پھڑ لے عملہ والے ہم چھڑ دے اوگن آگ، یہ اس پس منظر میں رکھ کے قرآن کی ان سزاؤں کو یا جرائم کو نہیں دیکھنا چاہیے۔ قرآن ایک کلی چیز ہے، اس کو ٹکڑے ٹکڑے نہیں کیا جا سکتا، اس کے تجزیہ نہیں کیا جا سکتا ہے۔ ڈویزیبل رول نہیں ہے، یہ انڈیویژل رول ہے، عبادت ہے ناقابل تقسیم۔ جیسے انسان ایک پورے کا پورا ہوتا ہے، بیمار ہوتا ہے تو سارا حساب ہوتا ہے نا، اسی طرح سے قرآن زندگی کو ایک ناقابل تقسیم وحدت قرار دیتا ہے۔ قرآن ضابطۂ حیات ہے ناقابل تقسیم وحدت کے لیے، اس کے کسی حکم کو بھی آپ نے دیکھنا ہو تو یہ جو کلی نظام اس کا ہے اس کی روشنی میں اس کو دیکھنا، پھر اس کی حکمت سمجھ میں آئے گی۔ وہاں تو ہر بات اور ہر حکم کے لیے وہ کہتا ہے کہ ہم حکیم ہیں، یعنی ایک مستقل صفت خدا کی، مستقل قدر اس کی جو ہے، وہ تو ریزن کو کسی وقت بھی آپ سے نہیں جانا دے سکتا۔ تو دیکھنا یہ چاہیے کہ یہ کس قسم کے پس منظر میں، کس قسم کے ماحول میں، کس قسم کے نظام میں یہ چیزیں کہی گئی ہیں۔ یہ باتیں سامنے آ جائیں گی تو پھر عزیزان ایمان ان کا صحیح مفہوم سامنے آئے گا، ورنہ تو یہی بات کہ ہاں صاحب ٹھیک ہے اسلامی نظام لازم کرو، چور کے ہاتھ کاٹ دیجئے اور وہ زانی کو سنسار کر دیجئے، اور اس کے بعد آپ دیکھیے کہ صاحب پھر کس طرح اصلاح نہیں ہوتی جناب۔ بہت اچھا جی، ٹھیک ہے جی، اسلامی اصلاح نافذ کر دو۔ کہ جی جرم قتل کی سزا موت ہے نا اسلام میں، آپ شریعت میں موجودہ قانون میں بھی وہ ہے نا سزا، تو یہ اسلامی ہے نا، یہ اس سزا دینے سے کتنے قتل کے جرم بچ جاتے ہیں، بڑھتا ہے اور گاؤں کے گناہ یا سزا کے بعد، یہاں ہر سال ان جرائم کی تعداد میں اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے، یہ اسلامی سزا ہے یا نہیں؟ یہ جرم صرف سزاؤں سے نہیں رک سکتے، یہ تو اندرونی تبدیلی ہے جس سے یہ رکتے ہیں۔ دو چیزیں، پہلے اس نظام کو بدلنا ہوگا، وہ ماحول کریٹ کرنا ہوگا جس میں ہر بھوکے کو روٹی ملے، تاکہ وہ روٹی کی خاطر جرم کرنے کے اوپر آمادہ ہی نہ، مجبور نہ، پہلے نظام بدلو۔ کیا بات کیا گیا ہے وہ کہنے والا، وہ بادل نظام کی تفصیل دینے کے بعد کہتا ہے کہ تا کہو بالا نہ گردد ای نظام، جب تک یہ بادل نظام تہو بالا نہیں ہوتا، جب تک یہ نہیں ہوتا، سنیے اس کے بعد پھر دانش و تہذیب و دین کو رائے خام، دانش تا تہو بالا نہ گردد ای نظام، دانش و تہذیب و دین سودائے خان، کیا بات۔ اور اس کے بعد وہ یہ کہتا ہے کہ یہ قانون کے ذریعے سے یہ تبدیلیاں لانے والے جو ذہن میں لیے بیٹھے ہیں، سن لو، نیستی کار فقیہ ہے آفیسر، یہ قانون والوں کی بس کی بات نہیں، نیزتی کار فقیہ احتسر با نگاہ دیگر اولا نگاہ، زاویہ نگاہ بدل اور اس کے بعد اس کو دیکھ، پھر بات سمجھ میں آئے گی۔
خالی قانون کو مکینکلی کہیں بھی نافذ کر دینے سے یہ نتائج نہیں پیدا ہو سکے. یہ نگاہ دیگر جو ہے یہ ہے یوزکم کتاب اگر حکمت یوزک کی تعلیم کتاب و حکمت کی اور نشو و نما انسانی ذات کی نفسیاتی تغیر اس کے بعد نتائج عزیزان من مرتب ہوتے ہیں جو قرآن کہتا ہے. مکینکلی کسی چیز کو بھی آپ نافذ کریں گے تو کچھ نہیں ہو سکتا. یہ ہے عزیزان من پورا پس منظر جس کے تابع میں سمجھتا ہوں یہ پہلی آیت آج ہم نے یہ ختم کی ہے. آئندہ درس میں ہم سورہ نور کی دوسری آیت تیسری آیت لیں گے اور پھر تو انشاءاللہ وہاں چلے جائیں گے. میرا خیال ہے کہ یہ جو تین درس میں نے اس کے پس منظر کے لیے پیش کیے ہیں یہ مفید رہے ہوں گے آپ کے لیے. یہ نہایت ضروری ہے اس کو سمجھنے کے لیے کہ قرآن کی روح سے جرم و سزا کی نوعیت کیا ہے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. اعلان ہے نمائندہ صاحب کی طرف سے.